दोस्तों, मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ खान से। उम्मीद करता हूँ सभी रोज़ ठीक होंगे। पहले अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो भाई को मिलती रहेंगी। और ये माशाल्लाह मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह सारी बकरियाँ खड़ी हैं, पट्टे फोर सेल माशाल्लाह 13,000 के हिसाब से माशाल्लाह 80 पट है। और ये चीज़ें चेक करें, क्वालिटी चेक करें, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह जिस पे भी लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगी। बिल्कुल अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबके बिल्कुल ओके, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। ये देखें चीज़ें चेक करें और क्वालिटी चेक करें, बिल्कुल माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें। मतलब ये सारे हमारे हमारे और ये माशाल्लाह चीज़ें देखें, क्वालिटी देखें, बिल्कुल बहुत ही प्यारी क्वालिटी, खूबसूरत चीज़ें हमारे सारे हमारे ये माशाल्लाह देखें चीज़ें और बहुत ही प्यारी क्वालिटी, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। जिस पे भी लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे सारी माशाल्लाह 13,000 के हिसाब से। चीज़ें और क्वालिटी देखें, बिल्कुल माशाल्लाह बहुत ही प्यारी क्वालिटी, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह देखिए मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह जिस पे भी लेनी है रब्ता करेगा इंशाल्लाह मिल जाएंगे। बहुत ही प्यारी क्वालिटी, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबकी बिल्कुल ओके है माशाल्लाह। और बहुत ही प्यारी चीज़ें माशाल्लाह। मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह जिस पे भी गोट फार्मिंग करनी है माशाल्लाह रब्ता करेगा इंशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें आपको मिलेंगी, खूबसूरत माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें। अच्छी हाइट है, लंबाई लेंथ माशाल्लाह सबके बिल्कुल ओके। ये देखिए माशाल्लाह मोहम्मद राशिद गोट फार्म डेरा गाजी खान माशाल्लाह। ज़रूर हमारे फार्म पे आए इंशाल्लाह, ज़रूर विजिट करें इंशाल्लाह। बहुत ही प्यारे जानवर आपको मिलेंगे और खूबसूरत जानवर माशाल्लाह आपको मिलेंगे। एक से बढ़कर एक चीज़ मिलेगी, बिल्कुल नायाब हीरे माशाल्लाह मिलेंगे। ये देखिए माशाल्लाह और बहुत ही प्यारे जानवर हैं माशाल्लाह, एक से बढ़कर एक चीज़ें, खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह, आला किस्म की चीज़ें आपको मिलेंगी इधर।